आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि हमने इसे कैसे बनाया है। हेलो एवरीवन, द फूड रेसिपी शो में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ गुजरात की बहुत ही ज़्यादा फेमस रेसिपी जिसका नाम है खमन ढोकला की रेसिपी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप बेसन। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी थोड़ा सा नमक। इसके बाद ऐड करेंगे इसमें पीसी हुई चीनी 1 चम्मच। इस बात का आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पे पीसी हुई चीनी ही ऐड करना है ताकि हमें बैटर को मिलाने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद पिंच भर हल्दी, और आधा नींबू, इन सारे इंग्रेडिएंट्स को आपको अच्छे से मिक्स करना है और इसके बाद धीरे धीरे पानी डालते हुए आपको एक बैटर रेडी करना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि पानी आपको एक साथ बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, वरना इसमें लम्स रह जाएंगे। तो आप धीरे धीरे इसमें पानी को ऐड करें। तो आप देख सकते हैं हमारा ये स्मूथ बैटर बनकर के रेडी है। अब हमें इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। 10 मिनट के बाद हम इसमें ये बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और बेकिंग सोडा को ऐड करने के बाद ना आपको इसे तुरंत ही आपको अपने पैन में ऐड कर लेना है। तो इस बात का आपको अच्छे से ध्यान देना है। अब मैंने यहाँ पे ये एक पैन ले लिया है और पैन को आपको अच्छे से ऑयल से ग्रीस करना है ताकि ये बैटर जो है वो चिपके ना, तो ऊपर तक ग्रीस करना है। और हम इसमें अब ये बैटर को ऐड कर लेंगे। और इसके बाद हम इसे अच्छे से हिला लेंगे ताकि ये अच्छे से चारों तरफ से स्प्रेड हो जाए। दूसरी तरफ मैंने पहले से ही प्री हीटिंग के लिए मैंने ये पैन में पानी को ऐड कर लिया था। तो चलिए हम इसमें बैटर को ऐड कर लेते हैं। और 20 मिनट के लिए ढक करके एकदम हाई फ्लेम पे इसे हमें छोड़ देना है। बट इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि हर 5-5 मिनट पे आप इसे अच्छे से चेक करते रहे। जैसे कि मैं यहाँ पे ये चाकू से चेक कर रही हूँ। अगर आपके चाकू में बैटर लग रहा है इट मीन्स कि ये अभी पका नहीं है, और जैसे ही आपका चाकू बिल्कुल क्लीन सा दिखने लग जाए तो इट मीन्स कि ये अच्छे से पक चुका है। तो 20 मिनट के बाद अब ये पक चुका है, तो इसे हम निकाल लेंगे। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं इसका। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है 2 से 3 टेबलस्पून ऑयल। हम इसमें ऐड करेंगे राई, राई जब चटकने लग जाए तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे 3 से 4 हरी मिर्च, 10 से 12 कड़ी के पत्ते। इन सबको आपको हल्का सा फ्राई करना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 4 से 5 बड़े चम्मच चीनी। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। और अब आपको चीनी को अच्छे से घुलने देना है पानी में।
और जब आपकी चीनी अच्छे से घुल जाए ना, तब हम इसमें आधा नींबू ऐड करेंगे। तो बस अब हमारी चाशनी भी बन करके रेडी है। तो अब हम चाशनी को हल्का सा ठंडा होने देंगे। गरम गरम चाशनी आपको ऐड बिल्कुल नहीं करना है। तो अब हमारा ढोकला खमन भी ठंडा हो चुका है। तो इसे हम एक प्लेट में पलट लेंगे। पलटने के बाद हमें इसे अच्छे से शेप देना है, तो मैं इसे कट कर लूँगी। और कट करने के बाद ये जो गैप है ना, तो उस गैप में आपको चाशनी को ऐड करना है। और इस बात का ध्यान रखना है कि चाशनी आपकी गर्म नहीं होनी चाहिए। और बेसन जो है वो बहुत ज़्यादा पानी को ऑब्जर्व करता है, तो एक बार नहीं, आपको 2 बार इसमें चाशनी को ऐड करना है अच्छे से। और तुरंत नहीं खाना है, 10 मिनट के लिए छोड़ देना है, जब तक कि चाशनी जो है वो अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। तो आई होप आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को दीजिएगा बहुत सारा लाइक, कमेंट कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियोस को अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ।